नमस्कार स्वागत आहे आपलं महाराष्ट्र वृत्त वाहिनीवर आज आपण इथं आलो आहोत की एम एस सी बीच्या जे गो सावळा असा कारभार चालू आहे तर सोमवारपेठेमधील सदानंदनगर येथे येथील नागरिकांना जे आहे ते अकरा मजल्याची बिल्डिंग आहे आणि याच्यावर मागील दोन दिवसापासून मेन याची जी एम एस सी लाईट होती ती काही थकी काही लोकांनी बिल न भरल्यामुळं सर्व लोकांना वेटीस धरून एम एस सी ती लाईट बंद केली तर त्या बाबतीत संपूर्ण प्रकरण काय आहे हे आपण येथील लोकांशी बोलू बताइए आपको मतलब क्या सारी बातें आप बता सकते हैं हमारे दो दिन से लाइट नहीं है पानी नहीं है हमारी लिव बंद है हम ग्यारह मतले पे रहते वजह क्या है क्या ऐसा मतलब इतना इतना बिल जो है इतना बिल जो है वो क्यों था थका आप बता सकते कुछ मेंटेनेंस नहीं भरते है लोग जो भरते है वो भी मरते नहीं भरते मजा करते ऐसा प्रॉब्लम है ना किसके बाद तीस हजार है किसके बाद पचास हजार है किसके बाद अठारह हजार है सत्रह हजार है आठ हजार है जो लोग भरते नहीं मेंटेनेंस लोग नहीं भरते लोगों ने कुछ नहीं, नहीं। की सोसाइटी की कोई कमिटी वगैरह नहीं है क्या जो इसके बारे में बात कर रही है कमेटी है मेजोरिटी है सिक्योरिटी सब कुछ है लेकिन क्या है उनको कोई वैल्यू देता नहीं हाँ। मांगने जाएंगे तो यहाँ पर झगड़े करते है अभी जो हाला हाल में कल से जो लिप बंद है पानी बंद है वो मेंटेनेंस जो भरे उनको वो तो क्लियर रहते हैं जो मेंटेनेंस भरते है उनके वजह से हमको जो मेनटेनेंस भरने वाले को तकलीफ होती है तो अभी दो दिन से परेशान हो गए शुरू से हम लोग साहब के ऑफिस में बैठे हुए थे ऑफिस से बैठ के उनसे रिक्वेस्ट किए कि भाई हमारी लिफ्ट चालू करो और पानी चालू करो हम जिम्मेदारी लेते लेकिन जिम्मेदारी कोई लेना नहीं हमने आज अभी बजे कितने नौ बजने को आए ले नौ बजने को आए ले रिक्वेस्ट साहबी साहब से रिक्वेस्ट किया रिक्वेस्ट साहब ने एम सी साहब को जो बड़े बड़े अधिकारी लोग को समझा बात किए वो लोग ने बोले तीन लाख बीस हजार रूपए भर लो तो मैं इमरजेंसी लाइट चालू कर लेता तो पैसा तो अकाउंट में नहीं है सोसाइटी के अकाउंट में दो लाख बीस हजार रूपया है वो दो लाख बीस हजार रूपये मानने को तैयार नहीं है फिर को हमने रिक्वेस्ट किया अभी शेट्टी साहब बोलते क्या करने का है तो शेट्टी साहब को हमने एक रिक्वेस्ट किया से दो लाख बीस हजार रूपए है आप सोसाइटी से निकाल लो और जो एक लाख रुपया है वो तो हम कल किसी भी अलग से जमा कर लेंगे हम जो मेंबर लोगों से जमा करेंगे सोसाइटी से लोग से वो आपको जमा दे देंगे फिर भी वो लोग मानने को तैयार नहीं तो ने उनके लड़के के अकाउंट से तीन लाख बीस हजार रुपया ट्रांसफर किया ऑनलाइन पेमेंट वो क्या बोलते है गूगल पे क्या उससे ऑनलाइन पेमेंट किया अभी अभी देखेंगे मेहरबानी है सदानंद नगर में कि लोग उसको मानते नहीं उसको वैल्यू देते नहीं लेकिन हमारे बुरे वक्त में वही आदमी काम आता है हमारे लिए अभी आप आप लोगों को जो है पानी भरने के लिए भी यहाँ से जिस तरीके से दिख रहा है सब अब यहाँ से पानी वगैरह लेके जा रहे हैं तो, तो लाइट नहीं तो पानी से आएगा नीचे से लेना पड़ेगा ना आज ग्यारह मजल की बिल्डिंग है दसवें पैदल पे पे जाते हमारी कैपेसिटी नहीं चलने की हम लोग थक थक के जाना पड़ता किसकी कम्बर की तकलीफ है किसकी घुड़के की तकलीफ है इतनी ग्यारह मजल चढ़ने की कैपेसिटी नहीं है लेकिन लोग मानते नहीं ना एमएससीबी के जो अधिकारी थे जिन्होंने आपको बिल्कुल मतलब चंद लोगों के वजह से उन्होंने बाकी के लोगों को जो तकलीफ में रखा तो उसके बारे में आप गवर्नमेंट से क्या कहेंगे इसके हमको उनने सहूलत देना पहले आके ऑफिस पे बताना साहब के सदानी शेट्टी के क्या हम लाइट कट करने आ रहे यहाँ सब गरीब लोग रहते हाँ आप, आप क्या बताएंगे क्या बोल रहे हैं? अभी जो हमारे को सहलत मिली ना तो हम वो हिसाब से पैसे जमा करेंगे सहूलत नहीं देते डायरेक्ट कट करके जाते जो भरते उनको भी तकलीफ है और जो नहीं भरते वो तो उतरते नहीं बिल्डिंग के नीचे मतलब एमएससीबी वाले ने पहले आपको कोई इंटीमेशन नहीं दिया इसके बारे में कुछ नहीं देते डायरेक्ट लाइट कट करते और हमारे को तकलीफ होती ग्यारह महीने का कैसा उतर देना अभी जो है यह माध्यमसीबी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो है त्यांना हे विनंती करू इच्छितो की येथील नागरिक जे वयस्कर आहेत वृद्ध आहेत आणि लहान लहान मुले आहेत स्त्रिया आहेत गरोदर स्त्रिया आहेत यांच्या जे त्रास आहे यांना ओळखून जे आहे त्यांनी त्यांना सवलत देण्याचा प्रयत्न करावा आणि वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी याचा विषय जो आहे संबंधित जे अधिकारी आहेत जे काही इंटिमेशन न देता आणि कुठलीही पूर्वसूचना न देता ज्या प्रकारे ते लाईट वगैरे कट करून जातात आणि सामान्य नागरिकांना वेटीस धरतात तर त्यांच्यावर कठोरची कठोर का, कारवाई करावी ही नम्र विनंती मी मीक्षेख महाराष्ट्र मंथन धन्यवाद